फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फैंसी पिजन्स एंड बर्ड्स। तो व्यूअर्स, आज हम आपको अपने नए सेटअप के बारे में बताएंगे। ये हमने छोटा सा सेटअप है हमारा, और आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह हम इसे एक्सपेंड करेंगे। तो ये एक पेयर है वाइट फैंसी मेरे पास। तो इससे जी तकरीबन मेरे पास हो गए हैं 4 महीने। तो पेयर तो बहुत अच्छा है, लेकिन मादी में इसकी फ़ॉल्ट है। मादी ने इसके अंडे शंडे नहीं दिए हुए। तो अभी उम्मीद तो है कि अभी नए पेड़ लेके आने हैं, तो भाइयों को उनका भी शौक़ करवाएंगे। तो अभी जो फ़ीमेल है ना, मसला जी फ़ीमेल में मसला है। और अभी हम देखेंगे आगे, अगर ये इसका इलाज करें, अगर ठीक होगी तो ठीक है, नहीं तो मादी कोई और लेके आएंगे, वो मादी इसके साथ लगाएंगे। तो बाकी भाइयों को अगले हफ्ते नए कबूतर लेके आ रहे हैं, वो भी दिखाएंगे। और ये जोड़ा तो बहुत अच्छा है, काली आंखों में है जी, नर बहुत प्यारा है माशाल्लाह। और साथ में जो मादी है, मादी भी प्यारी है। पैर पूरा वाइट है, लेकिन अगर हम इसके साथ कोई और मादी लगाते हैं तो पैर ख़राब होता है। तो बाकी अब आगे देखते हैं क्या होता है। असल में जी मैं थोड़ा बिज़ी था, तो इस वजह से इतना गौर शोर नहीं किया ना जी। डाल देते होते थे, और वीकेंड पे ज़्यादातर मैं खोलता होता था, क्योंकि आम दिनों में रूटीन में तो काफ़ी बिज़ी होते थे। तो अभी इंशाल्लाह दोबारा से इंशाल्लाह एक्सपैंड करने का सोचा हुआ है। और बाकी ये है कि फैंसी जोड़े और भी लेके आने हैं, भाइयों को ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी दिखाएंगे, और कबूतरों का शौक़ बनवाएंगे। और बाकी ये है कि जी आहिस्ता आहिस्ता आपको टिप्स भी दिया करेंगे केयर की, कैसे केयर करते हैं, और ब्रीडिंग प्रोग्रेस के बारे में भी बताया करेंगे जी। असल में पहले मेरे पास काफ़ी पेयर थे, तो आहिस्ता आहिस्ता बहुत मसले मसाइल थे, जिसकी वजह से वो ख़त्म कर दिए। तो अभी दोबारा से इंशाल्लाह दोबारा एक्सपैंड करेंगे। पहले काफ़ी बड़ा सेटअप था, क्योंकि जी ये पेड़ लगा हुआ था, तो जिसकी वजह से नर ने जगह तो बनाई हुई थी, लेकिन मादी अंडे नहीं दे रही थी। तो मैंने फिर इस तरह किया था, अभी तकरीबन थोड़े दिन पहले, तकरीबन महीना ही पहले मैंने अंडे लगा के रखे थे। मैंने कहा चेक तो करूँ अंडों में बैठते हैं कि नहीं। तो मैंने देसी अंडे लगा के रखे थे, तो वो अंडों पर बैठ गए थे जी। और उसके बाद फिर 22 दिन लगे थे, तो एक अंडा इसका ख़राब हो गया था, तो एक चूज़ा निकल आया था बीच में से। तो मैं तो समझा था शायद नहीं बैठेंगे, लेकिन जो अल्लाह को मंजूर होना तो वही होता है। तो चलें देखते हैं जी आगे क्या होता है। देख लें जी आगे, आपको पीछे आवाज़ भी आ रही चूज़े की। तो ये ऊपर आए हैं, तो जिसकी वजह से नीचे वो केज में अकेला है। तो बाकी उम्मीद करता हूँ भाइयों को वीडियो पसंद आई होगी। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।